ये चेक करो भाई, पुलिस वाले सबको पकड़ रहे हैं, पुलिस वाले खड़े हुए। ये सही नहीं, और ये देखो भाई पुलिस वाले पकड़ रहे हैं वहाँ पे। हर जगह आज पुलिस वाले हैं, क्या बात है। हेलो गाइस, वेलकम बैक टू अनदर व्लॉग। एंड कैसे हो आप लोग? आई होप यू आर ऑल गुड। सो आज भाई फिर से दूसरी लोकेशन पे। आप लोग ने बोल दिया ना जब एक बार कि भाई हमेशा सेम लोकेशन, वो कूड़े वाली जगह, भाई सबको पता चल जाए, जो दिल्ली में रहता है ना उसको पता चल जाए कि वो कौन सी लोकेशन है। अब मैंने कहा इसलिए अब दूसरी लोकेशन पे किया जाए। और ऐसा नहीं है मैं वही घूमता रहता हूँ भाई, घूमता तो मैं बहुत जगह पे हूँ। तो ये वाली रोड आप देख सकते हो, पहचाना ये वाला? तो जिसने पहचाना भाई कमेंट करके ज़रूर बताना कि ये कौन सी जगह है। और बाकी अब आज हम बात करने वाले हैं भाई अपनी NS 400 के लिए, जो इसमें मैंने प्रॉब्लम फेस करी है। काफ़ी सारे कमेंट आ रहे थे, बहुत लोग कह रहे थे भाई कि वाइब्रेशन साउंड मेरे में भी आ रही है, मेरे में भी आ रही है। भाई मैंने अभी लेना चाह रहा हूँ। सो मैं इसका एक अपडेट देना चाहता हूँ कि यार जो चीज़ जेन्युइन है कि हो क्या रहा है कि अभी बाइक ना न्यूली लॉन्च हुई है। सो लॉन्च हुई है तो इसलिए ही क्या हो रहा है, तो जो भी न्यू बाइक आई है ना NS 400 की, सो वो मैन्युफैक्चर डिफेक्ट है। तो किसी की बाइक क्या है, कोई कह रहा है कि भाई चलते चलते रुक रही है या कुछ हो रहा है। सो भाई जैसे मेरे में भी प्रॉब्लम आई थी, सो मैंने भी उसका जो सोल्यूशन क्या था, फटाफट से सर्विस सेंटर वालों को मैंने बोला कि भाई ये चीज़ ठीक करो। यही कह रहा था भाई, अगर आपने बाइक ली है और आप कुछ प्रॉब्लम फेस कर रहे हो तो भाई सर्विस सेंटर में जाओ, शोरूम में जाओ, उनको बोलो ऐसा ऐसा है। भाई आपसे वो उनका कोई राइट नहीं बनता आपसे चार्ज लेने का। दूसरी बात, अगर वो एक्शन नहीं लेते तो भाई मैं बोल रहा हूँ आप कंप्लेंट मारो, ठीक है? बजाज का जो शोरूम है उस पर कंप्लेंट मारो। और सर्विस सेंटर भी है उसका, मतलब कस्टमर सर्विस है, आप उस पर कंप्लेंट मार सकते हो एंड वो आपका एक्शन सीरियसली ले लेंगे, जो कि काफ़ी आपको फ़ायदा हो जाएगा। सो आप वो चीज़ करो, आपको पक्का हेल्प मिलेगी क्योंकि भाई मैं भी तुम लोगों की तरह ही हूँ। मेरे पास भी और कोई ऐसा रास्ता तो है नहीं, बस यही था। कस्टमर सर्विस पे मैं गया, मैंने कॉल की, मैंने कंप्लेंट रेज़ करवाई। तो जब कंप्लेंट रेज़ करवाई तो उन्होंने इस चीज़ को थोड़ा ध्यान से लिया। अब उसी के लिए मैंने सोचा कि भाई आप लोगों को भी ये चीज़ बता दूं। अगर कोई भी प्रॉब्लम फेस कर रहा है बजिंग साउंड से रिलेटेड या मैन्युफैक्चर, और बाइक एक साइड को जा रही है, तो भाई मैंने सारी बाइक्स चलाई थी NS 400 की जो भी उस शोरूम में खड़ी थी, और उससे मुझे यही पता चला कि जो एक साइड को जा रही है ना बाइक, वो भाई सारी NS 400 में ही ये मैन्युफैक्चरिंग इशू है, जो कि सही नहीं। और ये देखो भाई पुलिस वाले पकड़ रहे हैं वहाँ पे। सिस्टम क्या सीन है भाई, बजिंग साउंड जो आ रही है ना, और बजिंग साउंड को ऑफ़ करने के लिए भाई मैंने आपको बताया कि यहाँ पे जो छोटी सी चीज़ होती है उस चीज़ को कंपनी वालों ने लगा के नहीं रखा था, अब वो चीज़ लगाना ज़रूरी है। आजा रेस। सो भाई मैं यही कह रहा था, अगर आप भी बजिंग साउंड फील कर रहे हो ऐसा, तो आप कंपनी में दिखाओ। और इसका सोल्यूशन, मतलब यार देखो ये कोई मेजर प्रॉब्लम नहीं है कि आप लोगों को इसकी टेंशन लेनी चाहिए, बट इरिटेटिंग है एक कि जब ये साउंड आती है। अब मैं इस टंकी को यहाँ से दबा दूंगा ना तो वो वाइब्रेशन साउंड नहीं आएगी। सो वो जब साउंड आती है तो काफ़ी ज़्यादा इरिटेटिंग हो जाती है। तो उसके लिए तो भाई एक ही ऑप्शन है, आप जब सर्विस सेंटर दिखाओगे वो सोल्यूशन आपको पता चल जाएगा कि भाई यहाँ पे कुछ सामान नहीं है या नट ढीला है। सो इसका यही सोल्यूशन है। बाकी मैंने तो अपनी बाइक का आइडेंटिफाई कर लिया भाई, मुझे नहीं पता बाकियों की बाइक में वही रीज़न हो सकता है नहीं, क्योंकि मेरे में यहाँ पे वो रबड़ नहीं दी हुई थी। मैंने पुरानी एक वीडियो भी डाली हुई है, आप देख लेना जाके। तो किसी को और फेस हो रहा हो ऐसा, तो भाई हैंडल का इशू देखो मुझे अभी तक तो नहीं पता चला। ये जैसे उधर को जा रही है, बट मेरी बाइक उधर इतनी नहीं जा रही है। अब मैं बॉडी बैलेंस कर रहा हूँ उधर तो जा रही है, मुझे सीधी करनी हो तो मैं सीधी भी कर ली, बट एक माइनर सी उधर को जा रही है, वो चीज़ मुझे ठीक नहीं लगी। क्योंकि भाई सबको होता है कि अपनी बाइक बिल्कुल 100 क्या 200% बढ़िया होनी चाहिए, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अब बाकी हैंडल का इशू जिसको लग रहा था भाई वो ये चेक करो, हैंडल का इशू क्या है। अब मैं ऐसे बैठा हूँ, ये देखो थोड़ी उधर जा रही है तो मुझे थोड़ी इधर करनी पड़ रही है, बट माइनर सी जा रही है। तो मैंने इसलिए इस चीज़ को लेट इट गो करा कि जब तक मुझे इसका परमानेंट सोल्यूशन कई सर्विस सेंटर वालों से नहीं मिलता। अभी तो मैंने फर्स्ट सर्विस भी नहीं कराई,
420 किलोमीटर 420 चल चुकी है बाइक। सो फर्स्ट सर्विस कराऊंगा तो पहले तो अपना ये चीज़ ठीक करवाऊंगा, क्योंकि उसने मैंने बोल दिया था ऑर्डर के लिए, और उसका कोई चार्ज नहीं होगा। और दूसरा जो है ये हैंडल का जो है, लोग कह रहे हैं ना मेरे कंसोल से भी वाइब्रेशन आ रही है। भाई मुझे कंसोल से तो नहीं आ रही, आप लोगों को ज़रूर यहीं से आ रही होगी, तो यहाँ पे ज़रूर चेक करवा लेना टैंक खोल के। तो बस ये छोटा सा अपडेट आपको देना था कि भाई बहुत लोग फेस कर रहे थे, एज इन मैंने भी फेस किया, इसलिए मेरे को था कि भाई सब लोगों ने इतने पैसे लगाए, 2,30,000 रुपये लगाए, तो भाई बाइक उनके लिए क्या मेहनत के पैसों से ख़रीदी और उनके लिए क्या चीज़ है, मुझे पता है उसकी वैल्यू क्या है। इसलिए मैं आपकी बात समझ सकता हूँ कि भाई अगर आप नहीं खुलवाना चाहते या ऐसा कुछ, तो भाई थोड़ा सा ही है टैंक खुलवाने का कपाट, और कुछ नहीं है। मैकेनिकल इशू है, इंजन इशू कुछ भी नहीं है। ऑलरेडी बजाज वाले 5 इयर्स की वारंटी तो देते ही है। तो बस वीडियो अपनी बस इतनी शॉर्ट सी ही रहेगी, और इसी के साथ हम व्लॉग को एंड करते हैं। और लोकेशन कैसी लगी आपको? द्वारका की है वैसे तो, दिल्ली वालों को पता ही होगा। तो बाकी मिलते हैं इसी के साथ में नेक्स्ट व्लॉग में। सी यू सून, बाय बाय, टाटा, टेक केयर।